आखिर क्यों एयरप्लेन जैसे इंडिया से अमेरिका जाने वाली नॉर्थ पोल का रास्ता चुनती है, इतना घूम के क्यों, जब वो सीधा भी तो जा सकते हैं। तो देखिए, वो कर्व्ड इसीलिए जाते हैं क्योंकि धरती गोल है, प्लेन नहीं। अगर वो प्लेन रहती तब तो यह लॉजिक काम करता, लेकिन धरती गोल है इसलिए वो बीच से मोटी है और कर्व होते होते पोल साइड पतली होती जाती है। तो इस लॉजिक से प्रैक्टिकली वह लोग लॉन्ग रास्ता नहीं बल्कि शॉर्ट रास्ता यूज करते हैं। और आप ये खुद भी ट्राई करके देख सकते हैं अगर आपके पास एक ग्लू और एक कोई धागा है तो। अगर ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी तो लाइक कर दीजिएगा और जाने से पहले सब्सक्राइब।